कोई है नहीं ना इसलिए। ओह नो। आ रहा है। Hey guys, back to new video. This is Shafaan Khan. Alright, this is your coolest bad by Shafaan Khan. आज हम करने वाले हैं एक मोबाइल रिंगटोन प्रैंक। और गाइस प्लीज वीडियो लाइक करिए, शेयर करिए और दबा के सब्सक्राइब करिए। आप लोग गाइस सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हो? ड्यूड तुम लोग कहाँ हो? सब्सक्राइब करो, जितना भी ये बेल आइकन बटन है उसको दबाओ और सब्सक्राइब करो यार, जितना हो सके उतना शेयर करो और कमेंट में जरूर बताओ कि वीडियो कैसी लगी। थोड़ा उधर जाओ, थोड़ा उधर देव हो गया हो गया सब खेलना चाहते हैं। ओह नो। अरे अंदर आ देखो स्टाइलिंग में डाल पोज फनी बताइए कैसे थे, मतलब बहुत अच्छा उड़ हुआ जाए। आप लोगों को तो मालूम होगा ना कैसे, मतलब पोज है बताइए। नहीं मतलब हमें आता नहीं ना पोज देना। फोटोशूट कॉल आ रही है। काट दिया फिर से। बताइए कैसे पोज दे, मतलब हमें आता नहीं, बिल्कुल भी नहीं आता। अकेले आए? हाँ अकेले आए। दे यार, अबे कौन पोज तो दाए ना बता। तो अच्छा चश्मा लगा नहीं है? हाँ लगा लीजिए। चलिए अब खींचिए। कौन आ रहा है? थैंक यू। एक फोटो ले लेना भाई जरा आगे वहीं से, थोड़ा पीछे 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 दे। क्या हो गया? तो लगा है। ओह नो। थोड़ा पीछे पीछे दे। हाँ हेलो। एक फोटो क्लिक कर दीजिएगा। अरे कोई है नहीं ना इसलिए। ओह नो। आ रहा है। क्या हो गया? हाँ हेलो। अबे मैं फोटो ले रहा हूँ यार यहाँ पे। हैं? हाँ तुम आज फोन करो। एक फोटो दे दी बस मेरा, मतलब रुकिएगा एक मिनट। तू चलाती है? एक मिनट देखिए सही आ रहा है, एक मिनट पहले देखिए सही आ रहा है। नहीं कैसे निकल जाइए आप लोग। रुकिए रुकिए कौन आ रहा है?
हाँ तो गाइस वीडियो कैसी लगी बताओ यार, कमेंट करो, जितना हो सके उतना शेयर करो, लाइक कर दो यार। आपको वीडियो आई होप बहुत पसंद आई होगी क्योंकि थोड़ी इंटरेस्टिंग हट के वीडियो थी और और लोगों के ये जो सब्सक्राइब बटन दिख रहा है ना यार ड्यूड, तुम लोग दबाओ यार, कहाँ रहते हो कानपुर वालों, जितना शेयर करो। मिलते हैं सी ऑल इन द नेक्स्ट वीडियो, जल्दी आएगी।